सीलिंग फैन वर्सेस टेबल फैन। वेल तो जिसके घर में छत वाला फैन है वो लाइक करो और जिसके घर में टेबल फैन है वो सब्सक्राइब करो। चलो देखते हैं कौन है बेस्ट। सीलिंग फैन का जन्म 1889 में हुआ था, वहीं टेबल फैन का जन्म 1882 में ही हो गया था। अगर आपके घर का फ्लोर 8 फीट से ऊंचा है तो वहाँ पर सीलिंग फैन का यूज किया जाता है, लेकिन अगर आपके घर का फ्लोर 8 फीट से नीचे है तो वहाँ पर टेबल फैन का यूज किया जाता है। दुनिया में सबसे ज्यादा सीलिंग फैन इंडिया में पाए जाते हैं, वहीं सबसे ज्यादा टेबल फैन यूरोप के देशों में। इसके अलावा टेबल फैन को एक जगह से दूसरी जगह आराम से उठाकर ले जा सकते हैं, लेकिन सीलिंग फैन को बिल्कुल नहीं। वैसे आपके घर में कौन सा फैन है, कमेंट करके बताओ।